लेकिन आप लोग को माइंड में देख सकता अभी बुर बुर को एक साउंड कर रहा है, लेकिन कहाँ से आ सकता ये आप लोग को कंफर्म होने का बहुत ही ज़रूरत है। फ्रेंड, आपका पास जो बाइक दिख रहा है ना, आप लोग को थंबनेल में देख के पता चल ही गया आज किसके बारे में आज बात करने वाला देख पा रहा है। इसका अंदर है ना कौन सा बाइक है ये यामा YVR। तो इसका अंदर जो प्रॉब्लम है ना साउंड का, वो किसका साउंड है, चलिए इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल चले फ्रेंड इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल का साथ में देखने वाला कहाँ से साउंड आ रहा है। चले सबसे पहले मैं इग्निशन स्विच में ऑन करके लेता, देख पा रहा है फ्रेंड अच्छे से आप लोग को देखने के लिए मैं कोशिश कर रहा है। देख पा रहा है इग्निशन स्विच ऑन करके लिया, अभी देख पा रहा है, अभी देखो सेल्फ कवर मान के फटक से स्टार्ट तो हो चुका, लेकिन आप लोग को माइंड में देख सकता अभी बुर बुर को एक साउंड कर रहा है, लेकिन कहाँ से आ सकता ये आप लोग को कंफर्म होने का बहुत ही ज़रूरत है। देख पा रहे फ्रेंड, आप लोग को साउंड सुन पा रहा है क्या मुझे पता नहीं है, लेकिन आप लोग को अच्छा देख लगता है एयर फिल्टर से आ रहा है, लेकिन एयर फिल्टर से आ रहा है ठीक है, लेकिन ये जो देख पा रहे फ्रेंड ये जो पाइप है ना कहाँ पे कनेक्ट है, यहाँ से ये है होते हुए डायरेक्ट एयर सक्शन वाल्व में गया। देख पा रहे फ्रेंड ये एयर सक्शन वाल्व पे, तो इसका मेन काम क्या है, एयर का है ना शॉक करता है मेन, इसको इंजन को जो ठंडी रखने का मेन काम करता है ठीक है। तो इसके साथ ही साथ देख पा रहे फ्रेंड यहाँ से ये इनपुट ये आउटपुट गया हेड में इंजन का ठंडा रखने, लेकिन यही है ना ख़राब हो चुका। इसके अंदर जो कंपाउंड है ना वो क्लूज अप होता है, वो हो नहीं पा रहा है। चलिए आप लोग को देखा था मैंने, इसको क्लिप ओपन करके लेता मैंने, उसके बाद साउंड स्मूथली किस तरीके से होना चाहिए देखा था। देख पा रहे हैं इस जगह पर आप देख पा रहे हैं, अभी देखो इसमें हाथ लगाने का बात है ना साउंड देखो स्मूथली हो चुका, मतलब इसके अंदर ही प्रॉब्लम आ चुका। चलिए फाइनली इसको क्या करना पड़ेगा अभी, चलिए मैंने इसको ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद अगर ये सही हो गया, ये भाल्व एक साइड एक क्लिप है, इस तरीके से क्लिप को ओपन करने के बाद अगर भाल्व सही हो गया तो अच्छा है, नहीं तो इसके चेंज ही करना चाहिए। चलिए फाइनल में इसको ओपन करके देखता हूँ उसको होता क्या सही। देख पा रहे फ्रेंड फाइनली मैंने इसको आबार को मैं ओपन करके लिया, उसके बाद आप लोग को देखने का मैं कोशिश कर रहा हूँ मैं, ये है ना इस जगह पे स्प्रिंग रहता है, देख पा रहे फ्रेंड इस जगह पे स्प्रिंग रहता है। ये स्प्रिंग को है ना जब इस तरीके से अप डाउन खींचता है तो ये स्प्रिंग के वजह से ये है ना गैप कितना चाहिए इसको, बिल्कुल थोड़ा सा गैप चाहिए, ज़्यादा गैप नहीं चाहिए इसको, है ना ज़्यादा इसको बाहर खींच रहा है ठीक है, मतलब ये रबर का वजह से इसका प्रॉब्लम हो रहा है फ्रेंड। तो ये अभी देखता मैंने इसको थोड़ा सा इसको एडजस्टमेंट करने, देखो इस जगह पे फट भी चुका, देख पा रहे हैं इस जगह पे फट चुका, मतलब इसका वजह से है ना इस तरीके से प्रॉब्लम दिखाई दे रहा है। देखता है मैंने इसको ओपन करने के बाद, तो इसको अच्छा से प्रॉपर तरीके से अंदर का तरफ होना चाहिए, लेकिन मतलब ये टूटने का बाद तो इसके वजह से है ना थोड़ा सा इसको मेन टूट गया बोल के प्रॉब्लम आ चुका, तो इसको थोड़ा सा बाहर आना चाहिए, उसके बाद इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए सबसे पहले मैं इसको अच्छा से इसको मैं एडजस्टमेंट करने का, एडजस्टमेंट अगर होता तो अच्छा है, ना तो इसको मैं चेंज ही कर देगा। तो फ्रेंड इसको मैं अच्छे से ट्राई किया लेकिन नहीं हो पा रहा है, मतलब इसको चेंज ही करना चाहिए। तो आप लोग को मैं अच्छे से समझाया। चलिए फ्रेंड मेरा वीडियो देखिए, अगर आपको थोड़ा सी भी जानकारी मिला ना जोर से एक लाइक कर दीजिए, अगर आप इस तरह पर नए ना सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।